हे लवली। सो मैं और मेरे फ्रेंड्स आज निकल पड़े माथेरान की ट्रिप पे। हमने डिसाइड किया हम ट्रैकिंग करते हुए और लोकल ट्रेन से जाएंगे, क्योंकि बहुत दिन हो चुके थे, हम कार से जाते थे हमेशा। तो वी डिसाइडेड कि आज हम निकलेंगे ट्रेन से। और फाइनली हम लोग माथेरान पहुंच गए। यहाँ पहुंचते ही यहाँ का वेदर इतना अच्छा था कि सारी एंजाइटी और स्ट्रेस रिलीज हो गया, क्योंकि ब्यूटी और नेचर ये दोनों स्ट्रेस रिलीज करता है। फाइनली हम लोग ट्रैक करते हुए माथेरान के अंदर पहुंच गए और मुझे वाकई बहुत मजा आ रहा था, क्योंकि बारिश भी हो रही थी। ये मेरा फ्रेंड। वी डिसाइडेड कि हम टॉय ट्रेन से जाएंगे, क्योंकि मैं कभी टॉय ट्रेन में नहीं बैठा था। और फाइनली टॉय ट्रेन आ गई। यहाँ सब लोग हाई करते हुए वापस आ रहे थे। मैं और भी एक्साइटेड हो गया अंदर जाने के लिए। फाइनली हमने टिकट लिया और हम इस टॉय ट्रेन में बैठ गए। फिर ये इतनी स्लो चल रही थी, फिर भी मज़ा आ रहा था, क्योंकि हम लोग अपने फ्रेंड्स के साथ मस्ती करते हुए, गाने गाते हुए हम लोग जा रहे थे और साथ साथ ब्यूटी का मज़ा ले रहे थे। ये हम लोग थोड़ी से मज़े करने लगे। उसके बाद में फाइनली हम लोग पहुंच गए अपनी डेस्टिनी पे। ये नज़ारे देखते हुए और वाकई पहाड़ यहाँ के बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लग रहे थे। फाइनली हम लोग माथेरान स्टेशन पहुंचे। फाइनली हम लोग ट्रैक करते करते अपने रिजॉर्ट में पहुंच गए, अशोक रिजॉर्ट, क्योंकि यहाँ का ये सबसे फेमस रिजॉर्ट था और वाकई यहाँ की ब्यूटी बहुत ही खूबसूरत थी। ये रिजॉर्ट जो था वो एक ब्यूटी के बीच में बना था, नेचर के बीच में बना था, और मुझे नेचर बहुत पसंद है। फिर हम फाइनली रिजॉर्ट में पहुंचे और हमने रूम में एंटर किया। और ये देखो, ये ट्रैकिंग मोड से बाहर भागते भागते आ रहे थे। और ये रिजॉर्ट की आप ब्यूटी देखिए, वाकई बहुत ही खूबसूरत था ये रिजॉर्ट। और फिर हम अपने रूम की तरफ बढ़े। ये एक नेचर के बीच में है, आप ज़्यादा लग्जरी एक्सपेक्ट मत करिए। बस ये कहिए कि बस एक कुछ स्टे वेकेशन है यहाँ का। और यहाँ की मेस तो मुझे सच में बिल्कुल स्कूल की याद आ गई। लेकिन खाना जो था वो बहुत ही लाजवाब था। ये बिल्कुल घर का खाना एंड उनका टेस्ट बहुत ही अच्छा था। ये अशोक रिजॉर्ट मुझे बहुत अच्छा लगा। फिर हमने कुछ गेम्स खेले, स्विमिंग पूल के पास एंजॉय किया और फिर हम निकल गए ट्रैकिंग की ओर। यहाँ के व्यूज़, माथेरान के व्यूज़, माय गॉड, एक्सीलेंट व्यूज़ थे। और बारिश का मौसम था तो व्यू बहुत ही अच्छे लग रहे थे। फिर हमने ट्रैकिंग करी, पूरे दिन घूमे और हम बहुत ही टायर्ड हो गए थे। फिर रात में हम वापस रिजॉर्ट लौटे तो बारिश हो रही थी। और बस ये मौसम और ये समा मेरे दिल में बस गया। एंड फाइनली ये मेरे फ्रेंड को चस्का चढ़ गया डांस करने का, तो ये डांस कर रहा था। फिर हमने अगले दिन ब्रेकफास्ट किया और ब्रेकफास्ट भी इनका काफ़ी टेस्टी था। एंड नाउ इट्स टाइम टू से बाय टू माथेरान। सी यू।